दोस्तों आज इस भाई साहब की माँ की बहुत ही ज़्यादा तबीयत खराब होती है, जिसके लिए इनको 2 लाख रुपया चाहिए होता है इलाज के लिए। लेकिन इस भाई साहब के पास पैसा नहीं होता है। लेकिन ये आदमी एक छोटे से फैक्ट्री में चॉकलेट की काम कर रहा होता है, तो ये अपने मालिक के पास जाता है और कहता है मेरे माँ की बहुत ही ज़्यादा तबीयत खराब है और उनके इलाज के लिए मुझे 2 लाख रुपया चाहिए। तो इसका मालिक कहता है अगर तुमने चॉकलेट की मदद से एक कार बना दी तो मैं तुम्हारे मॉम के इलाज के लिए पैसे दे दूंगा। और ये आदमी चॉकलेट की मदद से कार बना रहा होता है। और जब तक ये कार बना रहा है, अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में आई लव मॉम जरूर से लिख दीजिए। बस 1 ही सेकंड लगने वाला है। 5 घंटे की लगातार मेहनत के बाद ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत कार बना देता है। मतलब गजब यार।